माई सेल्फ डॉक्टर मनोज कुमार शर्मा, राजकीय महाविद्यालय खेतड़ी, सहायक आचार्य EAFM। आज हम बीकॉम पार्ट 3 के अंतर्गत पेपर फर्स्ट में प्रकृति एवं वन संरक्षण कार्यक्रम, जिसके पार्ट 2 के अंतर्गत हम चर्चा करेंगे। नेक्स्ट है प्रदूषण की रोकथाम एवं नियंत्रण। प्रदूषण में कमी लाने के लिए नीतिगत बयान की घोषणा 1992 में की गई थी। इसमें भूमि, जल, हवा में प्रदूषण पर नियंत्रण और कमी लाने तथा शिक्षा कार्यक्रम और सूचना अभियान चलाने, नियमन, वित्तीय प्रोत्साहन, स्वैच्छिक अनुबंध तथा नियमन एवं कानूनी रूप से दस्तावेज तैयार करने का प्रावधान है। नीतिगत बयान की घोषणा के बाद गतिविधियों का मुख्य केंद्र निम्नलिखित मुद्दे हैं, जैसे साफ और कम कचरा पैदा करने वाली प्रौद्योगिकी तकनीकी को प्रोत्साहन, कचरे को कम करना, फिर भी इस्तेमाल और रिसाइक्लिंग, जल की गुणवत्ता में सुधार, पर्यावरण ऑडिट, प्राकृतिक संपदा उत्तरदायित्व, जन आधारित मापदंडों का विकास, संस्थागत और मानव संसाधन विकास आदि प्रमुख है। प्रदूषण की रोकथाम और नियंत्रण के सभी मामलों को कमांड और नियंत्रण विधि से हल किया जाता है। इसके साथ ही साथ स्वैच्छिक नियमन, वित्तीय उपाय, जन जागरण को प्रोत्साहन और जनता की भागीदारी आदि के तरीके भी अपनाए जाते हैं। नेक्स्ट, केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड। केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड जल और वायु प्रदूषण के मूल्यांकन, निगरानी और नियंत्रण के लिए शीर्षस्थ राष्ट्रीय संस्था है। बोर्ड पर जल प्रदूषण की रोकथाम और नियंत्रण अधिनियम 1974, वायु प्रदूषण की रोकथाम और नियंत्रण अधिनियम 1981 तथा जल उपसर्ग अधिनियम 1977 को लागू करने की कार्रवाई का दायित्व है। पर्यावरण अधिनियम 1986 के अंतर्गत 61 उद्योगों के मामले में निस्सरण और उत्सर्जन के मानक अधिसूचित किए गए हैं। अत्यधिक प्रदूषण फैलाने वाले उद्योगों के 17 वर्गों की पहचान कर ली गई है। यह है सीमेंट, ताप बिजली संयंत्र, शराब बनाने वाले कारखानों, चीनी उर्वरक, समन्वित लोन परम्पात उद्योग, लौह इस्पात उद्योग, तेल शोधनशालाएं, लुगदी और कागज उद्योग, पेट्रो रसायन उद्योग, कीटनाशक, वर्ष शोधनशालाएं, बुनियादी औषध और भेषज निर्माण उद्योग और रंजक और उसके माध्यमिक निर्माण उद्योग, कास्टिक सोडा तथा इसके अलावा जस्ता, तांबा, एल्युमिनियम आदि उद्योग प्रमुख है। इन वर्गों 17 वर्गों के अंतर्गत पहचान किए गए कुल 1551 औद्योगिक इकाइयों में से 1261 इकाइयों ने प्रदूषण नियंत्रण के लिए पर्याप्त सुविधाएं लगा ली है तथा 125 इकाइयों को बंद भी कर दिया गया है। नेक्स्ट, खतरनाक पदार्थों का प्रतिबंध। पर्यावरण तथा वन मंत्रालय खतरनाक रसायनों, व्यर्थ एवं सूक्ष्म जैव पदार्थों जैसे खतरनाक पदार्थों के प्रबंध और नियंत्रण की केंद्रीय एजेंसी है। इन गतिविधियों को चलाने के लिए पर्यावरण अधिनियम 1986 के अंतर्गत नियम अधिसूचित किए गए हैं, जैसे खतरनाक रसायनों का उत्पादन, भंडारण, आयात नियम 1989। इसी प्रकार खतरनाक व्यर्थ पदार्थ 1989 और खतरनाक सजीव जीव, आनुवंशिकी, इंजीनियरिंग जन्य जीव कोशिकाओं का उत्पादन, उपभोग, उपयोग, निर्यात, आयात तथा भंडारण नियम 1989। खतरनाक रसायनों के कारण पैदा होने वाले संकटों से निपटने के लिए मंत्रालय ने नियंत्रण कक्ष भी स्थापित कर रखा है। राज्य सरकारों को संकट प्रबंध योजनाएं तैयार करने के लिए दिशा निर्देश भी भेजे गए हैं और इसके लिए बुनियादी ढांचा मजबूत बनाने के लिए वित्तीय सहायता भी दी जा रही है। भोपाल, बड़ोदरा, मनाली, खपाले में आपात प्रतिक्रिया केंद्र बनाने के लिए धन उपलब्ध कराया जा रहा है। नेक्स्ट, राष्ट्रीय नदी संरक्षण प्राधिकरण। 1985 में केंद्रीय गंगा प्राधिकरण की स्थापना कार्य योजना के अंतर्गत किए जाने वाले कार्यों के नीति निर्धारण के लिए की गई थी। 1995 में राष्ट्रीय नदी संरक्षण प्राधिकरण को स्वीकृति मिलने के साथ केंद्रीय गंगा प्राधिकरण का पुनर्गठन भी किया गया और इसे राष्ट्रीय नदी संरक्षण प्राधिकरण कर दिया गया। गंगा परियोजना निदेशालय का नया नाम राष्ट्रीय नदी संरक्षण निदेशालय भी रखा गया। राष्ट्रीय नदी संरक्षण प्राधिकरण की सहायता के लिए एक परिचालन समिति और एक निगरानी समिति है। मंत्रालय के अंतर्गत प्राधिकरण इन समितियों की व्यवस्था देखता है और गंगा तथा अन्य कार्य योजनाओं के अंतर्गत परियोजनाओं को लागू करने के लिए इनका समन्वय भी करता है। नेक्स्ट, राष्ट्रीय वानिकी और पारिस्थितिकी विकास बोर्ड, जो कि मई 1985 में स्थापित राष्ट्रीय बंजर भूमि विकास बोर्ड को 1992 में 2 भागों
बंजर भूमि विकास विभाग और राष्ट्रीय वानिकी और पारिस्थितिकी विकास बोर्ड में बांट दिया गया। राष्ट्रीय वानिकी और पारिस्थितिकी विकास पर्यावरण और वन मंत्रालय का एक भाग है, लेकिन बंजर भूमि विकास बोर्ड को प्रमाणी विकास ग्रामीण विकास मंत्रालय में स्थानांतरित कर दिया गया। राष्ट्रीय वानिकी और पारिस्थितिकी विकास बोर्ड के उत्तरदायित्व में वानिकी को प्रोत्साहन, वृक्षारोपण, पारिस्थितिकी की कायम रखना तथा देश में पारिस्थितिकी विकास गतिविधियों को बढ़ावा देना और निम्न कोटि के वन क्षेत्रों से जुड़े इलाकों, राष्ट्रीय उद्यानों, अभयारण्यों तथा अन्य संरक्षित पारिस्थितिकी दृष्टि से कमजोर क्षेत्रों जैसे पश्चिमी हिमालय, अरावली और पश्चिमी घाट आदि पर विशेष ध्यान देना भी शामिल है। सामाजिकी वानिकी से आशय वरानी भूमि पर वन और वानिकी के संरक्षण और प्रबंधन से है। इसका उद्देश्य पर्यावरणीय, सामाजिक एवं ग्रामीण विकास कार्यों में सहायता प्रदान करना। भारत में सामाजिक वानिकी शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम 1976 में राष्ट्रीय कृषि आयोग द्वारा भी किया गया। इसका उद्देश्य बंजर और बेकार भूमि पर वृक्ष लगाकर वनों का बढ़ावा देना है। इसमें जन भागीदारी को बढ़ाकर वृक्षारोपण कार्यक्रम द्वारा स्थानीय स्तर पर लकड़ी की बढ़ती मांग को पूरा करना ताकि वृक्षों की कटाई को रोका जा सके। नेक्स्ट, पर्यावरण अनुसंधान कार्यक्रम भी लागू है। इस कार्यक्रम का उद्देश्य संसाधन प्रबंध की स्थायी समिति विकसित करना और देश के प्राथमिक प्राप्त क्षेत्रों को पर्यावरण अनुसंधान के लिए सुविधाओं तथा प्रशिक्षित व्यक्तियों की व्यवस्था करना। अनुसंधान परियोजनाओं को 3 मुख्य वर्गों के अंतर्गत समर्थन दिया जाता है: मानव एवं जीवमंडल अनुसंधान कार्यक्रम, पर्यावरण अनुसंधान कार्यक्रम, पूर्वी और पश्चिमी घाटों के लिए कार्योन्मुखी अनुसंधान कार्यक्रम। कई छोटी और विशिष्ट अनुसंधान परियोजनाओं का भी समर्थन किया जा रहा है। विशेषज्ञ समितियां और विशेषज्ञ कार्यदल पर्यावरण अनुसंधान के लिए प्राथमिकता वाले क्षेत्रों के बारे में सिफारिश करते हैं, प्रगति का मूल्यांकन भी करते हैं और अनुसंधान परियोजनाओं को लागू करने के लिए समुचित उपाय भी उपलब्ध या सुझाते हैं। नेक्स्ट है जीबी पंत हिमालय पर्यावरण एवं विकास संस्थान, जो कि 1988 में स्थापित हुआ और वन मंत्रालय का एक स्वायत्त संस्थान है, जो पारिस्थितिकी की दृष्टि से हिमालय क्षेत्र के स्वस्थ विकास के लिए कार्यनीति, टेक्नोलॉजी और ज्ञान का आधार विकसित करने का दायित्व पूरा करता है। कार्योन्मुखी अनुसंधान परियोजना चलाने के अलावा इस संस्थान ने हिमालय क्षेत्र में जलवायु संबंधी सूचना एकत्रित करने तथा उनका विश्लेषण करने के लिए 3 मौसम अनुमान केंद्र भी स्थापित किए हैं। उत्तर प्रदेश, सिक्किम और नागालैंड, हिमाचल में इन संस्थान की इकाइयाँ भी है। नेक्स्ट, वानिकी अनुसंधान का मुख्य उत्तरदायित्व भारतीय वानिकी अनुसंधान शिक्षा परिषद पर है। इसके अंतर्गत वानिकी अनुसंधान केंद्र निम्न है: वन अनुसंधान केंद्र देहरादून, शुष्क क्षेत्रीय वानिकी अनुसंधान संस्थान जोधपुर, वर्षा और अर्ध क्षेत्रीय सदाबहार वन संस्थान जोरहाट, लकड़ी विज्ञान और प्रौद्योगिकी संस्थान बंगलौर, उष्णकटिबंधीय वन संस्थान जबलपुर, वृक्ष प्रजनन अनुसंधान संस्थान कोयम्बटूर, शंकु वृक्ष अनुसंधान केंद्र शिमला, वन उत्पादकता केंद्र रांची। इसी प्रकार सामाजिक वानिकी पारिस्थितिकी पुनर्संस्थान स्थापन संस्थान इलाहाबाद, वानिकी अनुसंधान तथा मानव संसाधन विकास संस्थान छिंदवाड़ा और जैव तकनीकी तथा कच्छ वनस्पति वनों के लिए उच्च केंद्र है हैदराबाद में। नेक्स्ट, वन्य जीवन अनुसंधान। वन्य जीवन अनुसंधान का कार्य भारतीय वन्य जीव वन संस्थान देहरादून और सलीम अली पक्षी विज्ञान और प्राकृतिक इतिहास केंद्र कोयम्बटूर करते हैं। इन दोनों संस्थानों द्वारा निम्नलिखित विषयों पर अनुसंधान परियोजनाएं चलाई जा रही है: वन्य जीवों के निवास का कार्मिक विकास, हाथियों का आवागमन, घड़ियालों और कच्छों की पारिस्थितिकी, अस्तित्व संकट में पड़ी प्रजातियों की पारिस्थितिकी जैव विविधता और संसाधनों का अध्ययन और विशिष्ट पशुओं का संरक्षण और पारिस्थितिकी प्रबंध करना है। नेक्स्ट, प्राकृतिक संसाधन और प्रबंध प्रणाली। राष्ट्रीय प्राकृतिक संसाधन प्रबंध प्रणाली का बुनियादी मकसद रिमोट सेंसिंग तकनीक का पारंपरिक तरीकों से उपयोग है ताकि देश के प्राकृतिक संसाधनों का श्रेष्ठ उपयोग और प्रबंध किया जा सके। इस योजना को लागू करने से जुड़े पहलुओं पर जैव संसाधनों और पर्यावरण पर एक अस्थायी समिति इस मंत्रालय को परामर्श देती है। इस योजना के तहत विशिष्ट अनुसंधान परियोजनाओं को भी मदद
दी जाती है। अस्थायी समिति को इस कार्यों में 2 उप समितियां, तकनीकी और वित्तीय उप समिति तथा वन उप समिति सहायता करती है। नेक्स्ट, शिक्षा, जागरूकता और सूचना के अंतर्गत सभी आयु वर्गों में पर्यावरण संबंधी शिक्षा चेतना पर्यावरण सूचना प्रणाली तंत्र के माध्यम से पर्यावरणीय जानकारी प्रदान करने को मंत्रालय द्वारा प्राथमिकता दी जाती है। संगोष्ठियों, कार्यशालाओं, प्रशिक्षण कार्यक्रमों, परिस्थितिकी विषयों, श्रम दृश्य प्रदर्शनों आदि के माध्यम से अनौपचारिक पर्यावरणीय शिक्षा पर विशेष बल दिया जाता है। 1995 से मंत्रालय एक राष्ट्रीय पर्यावरण चेतना कार्यक्रम चला रहा है। इस अभियान के क्रम में प्रत्येक वर्ष 19 नवंबर से 18 दिसंबर तक राष्ट्रीय पर्यावरण मास मनाया जाता है। मंत्रालय ने पर्यावरण के प्रति जागरूकता पैदा करने के उद्देश्य से विभिन्न कार्यक्रम आयोजित करने के लिए बहुत बड़ी संख्या में संस्थाओं को वित्तीय सहायता भी प्रदान की है। मंत्रालय पर्यावरण पर फिल्म निर्माण, स्कूलों में पर्यावरण क्लब चलाने के लिए भी वित्तीय सहायता देता है। नेक्स्ट, भारतीय वानिकी अनुसंधान और शिक्षा परिषद देश में वानिकी शिक्षा और विस्तार विकास गतिविधियों का केंद्रीय स्थल है। देहरादून स्थित इंदिरा गांधी राष्ट्रीय वानिकी अकादमी में भारतीय वन सेवा के अधिकारियों को सेवाकाल में व्यावसायिक प्रशिक्षण भी प्रदान किया जाता है। इसके अतिरिक्त राज्य वन सेवा महाविद्यालय राज्य वन सेवा के अधिकारियों को प्रशिक्षण प्रदान करते हैं। बेंगलोर स्थित भारतीय प्लाईवुड अनुसंधान संस्थान कास्ट विज्ञान के क्षेत्र में अल्पावधि पाठ्यक्रम भी चलाता है। इसके अलावा भोपाल के भारतीय वन प्रबंधन संस्थान द्वारा वानिकी प्रबंध कौशल में विकास के लिए भारतीय वन सेवा, वन्य विकास निगमों और वनों से संभव उद्योगों से जुड़े व्यक्तियों को प्रशिक्षित किया जाता है। भारतीय वन्य जीवन संस्थान देहरादून द्वारा जन अधिकारियों, वन्य जीवन परिस्थितिविदों को और वन्य प्रबंध में सेवारत कार्मिकों को देश के अन्य वन्य जीवन संसाधनों का संरक्षण और प्रबंधन में प्रशिक्षण देने के लिए कई कार्यक्रम भी चलाता है। नेक्स्ट, पर्यावरण सूचना प्रणाली मंत्रालय ने 1982 में विकेंद्रित पर्यावरण सूचना प्रणाली नेटवर्क के रूप में आम जनता के लिए पर्यावरण सूचना के संग्रहण, भंडारण, प्राप्ति और प्रसार के लिए एक पर्यावरण सूचना प्रणाली कायम की है। मंत्रालय में स्थित मुख्य केंद्र के अलावा पर्यावरण सूचना प्रणाली नेटवर्क में इस समय इस विषय से संबंधित 23 केंद्र है, जिन्हें पर्यावरण सूचना प्रणाली केंद्र कहा जाता है। ये केंद्र देश के विभिन्न संगठनों और संस्थाओं में पर्यावरण क्षेत्रों की प्राथमिकता, पर्यावरण की दृष्टि से समग्र और उपयुक्त प्रौद्योगिकी, बेकार पदार्थों के जैविक ह्रास, मरुभूमिकरण, नदी का मुहाना, प्रवाल तथा समुद्री झीलों, जनसंचार तथा पर्यावरण और पर्यावरण शिक्षा, ठोस अपशिष्ट पदार्थों के निपटान, पशु पारिस्थितिकी, हिमालय पारिस्थितिकी आदि प्राथमिकता वाले क्षेत्रों में देश के विभिन्न संस्थानों और संगठनों में स्थापित किए गए हैं। नेक्स्ट, फेलोशिप तथा पुरस्कार भी प्रदान किए जाते हैं। नेक्स्ट, इंदिरा गांधी पर्यावरण पुरस्कार। इंदिरा गांधी पर्यावरण पुरस्कार की स्थापना 1987 में की गई थी। यह पुरस्कार पर्यावरण के क्षेत्र में उल्लेखनीय योगदान करने वाले संगठन या व्यक्ति को हर वर्ष दिया जाता है। इसके अंतर्गत 1 लाख रुपए नगद, एक रजत ट्रॉफी और सशस्त्र प्रशस्ति पत्र भी प्रदान किया जाता है। इंदिरा प्रियदर्शनी वृक्ष मित्र पुरस्कार, इसके अंतर्गत इंदिरा 1986 में पर्यावरण और वन मंत्रालय ने शुरू किया। वनीकरण तथा प्रतिभूमि के विकास के क्षेत्र में उत्कृष्ट योगदान करने वाले व्यक्तियों तथा संगठनों को ये पुरस्कार प्रदान किए जाते हैं। ये पुरस्कार व्यक्तियों, शिक्षा संस्थाओं, पंचायतों, स्वयंसेवी एजेंसियों तथा सरकारी एजेंसियों को भी प्रदान दिया जाता है। महावृक्ष पुरस्कार 1993-94 से शुरू किया गया ये पुरस्कार विशिष्ट प्रजातियों के पेड़ लगाने वाले व्यक्तियों, संगठनों को पेड़ों के सर्वाधिक विकास, ऊंचाई, शक्ति और अच्छी स्थिति के लिए हर साल दिया जाता है। इसमें 25,000 रुपये पट्टिका और प्रशस्ति पत्र दिया जाता है। नेक्स्ट, स्वच्छ प्रौद्योगिकी के लिए राजीव गांधी पर्यावरण पुरस्कार 1993 में शुरू किया गया। ये पुरस्कार उन औद्योगिक इकाइयों को भी प्रदान दिया जाता है जिन्होंने स्वच्छ प्रौद्योगिकीकरण के विकास में महत्वपूर्ण योगदान किया है। औद्योगिक कार्यों द्वारा पैदा हुई पर्यावरण समस्याओं के लिए नए नए समाधान उपलब्ध कराए हैं। इसी प्रकार पर्यावरण वन मंत्रालय विशिष्ट वैज्ञानिक पुरस्कार भी दिया जाता है। पर्यावरण वन मंत्रालय और उसके सहयोगी कार्यालयों, स्वच्छ स्वायत्तशासी संस्थाओं के वर्ग के वैज्ञानिकों में मौलिक तथा व्यवहारिक अनुसंधान को प्रोत्साहन देने के लिए
1992-93 में पर्यावरण वन मंत्रालय विशिष्ट वैज्ञानिक पुरस्कार की स्थापना की गई। इस योजना के अंतर्गत प्रतिवर्ष 20-20 हजार रुपये के 2 पुरस्कार प्रदान किए जाते हैं। पीताम्बर पंत राष्ट्रीय पर्यावरण फेलोशिप पुरस्कार जो 1978 में शुरू किया गया, यह वार्षिक पुरस्कार पर्यावरण विज्ञान से संबंध अनुसंधान की किसी भी शाखा में उत्कृष्टता को मान्यता, प्रोत्साहन और समर्थन देने के लिए दिया जाता है। नेक्स्ट, पर्यावरण संबंधी कानून। पर्यावरण संबंध संरक्षण में सीधे संबंधित महत्वपूर्ण कानून इस प्रकार है। वन्य जीव संरक्षण अधिनियम 1972, वन संरक्षण अधिनियम 1980। इसी प्रकार जल अधिनियम प्रदूषण से बचाव नियंत्रण के लिए 1974 अधिनियम, जल उपसकर अधिनियम 1977, वायु प्रदूषण से बचाव और नियंत्रण के अधिनियम 1981, पर्यावरण संरक्षण अधिनियम 1986, लोक दायित्व बीमा अधिनियम 1991। इसी प्रकार राष्ट्रीय पर्यावरण ट्रिब्यूनल अधिनियम 1995, वन्य जीव संरक्षण अधिनियम 1972 वन्य जीवों के विवेकपूर्ण और आधुनिक प्रबंध की व्यवस्था करता है, जबकि वन संरक्षण अधिनियम 1980 वनों के अंधाधुंध कटाई और वन भूमि को इतर उपयोग करने से रोकने के लिए बनाया गया। जल और वायु अधिनियम पानी और हवा के प्रदूषण को नियंत्रण करने का प्रमुख औजार है। इनके अंतर्गत केंद्रीय और राज्य स्तरीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड स्थापित करने की भी व्यवस्था की गई है। नेक्स्ट, अंतर्राष्ट्रीय सहयोग। मंत्रालय संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम, दक्षिण एशिया सहयोग पर्यावरण कार्यक्रम, अंतर्राष्ट्रीय समेकित पर्वत और विकास केंद्र तथा अंतर्राष्ट्रीय प्रकृति और प्राकृतिक संसाधन संरक्षण संघ के साथ लिए प्रमुख एजेंसी के रूप में कार्य करता है। यह पर्यावरण के क्षेत्र में हर प्रकार के द्विपक्षीय सहयोग का समन्वय भी करता है। विदेशी सहायता के साथ सामाजिक वानिकी कार्यक्रम के अलावा हॉलैंड, नॉर्वे, स्वीडन, डेनमार्क, ब्रिटेन, अमेरिका, रूस, कनाडा, जापान और जर्मनी के साथ भारत के इस प्रकार के सहयोग कार्यक्रम है। नेक्स्ट, भारत ने पर्यावरण के हर क्षेत्र में विभिन्न संधियों और समझौतों पर भी हस्ताक्षर किए हैं, जो इस प्रकार है। अंतर्राष्ट्रीय व्हेल नियमन समझौता, इसी प्रकार अंतर्राष्ट्रीय पादप संरक्षण समझौता, अंटार्कटिका संधि, जल कुक्कुट पक्षियों के आवास वाले अंतर्राष्ट्रीय महत्व के आदर क्षेत्रों के बारे में समझौता, वन्य प्राणियों और वनस्पतियों की विलुप्त प्रजातियों के अंतर्राष्ट्रीय व्यापार पर समझौता। इसी प्रकार जहाजों से प्रदूषण की रोकथाम के लिए अंतर्राष्ट्रीय समझौता, 1973 से संबंध 1978 का करार, ओजोन परत की सुरक्षा के लिए वियना समझौता। इसी प्रकार प्रवासी प्रजातियों के संबंध में समझौता और खतरनाक पदार्थों के आवागमन के लिए सीमा संबंधी वेसल समझौता आदि है। नेक्स्ट, ओजोन प्रकोष्ठ। ओजोन परत को सुरक्षित रखने के लिए 70 के दशक के प्रारंभ में विश्वव्यापी प्रयास भी प्रारंभ किए गए, जिनके चलते फिरते 1985 में ओजोन नष्ट करने वाले पदार्थों ODS पर वियना समझौता भी हुआ। 1997 में मॉन्ट्रियल संधि प्रस्ताव पारित हुआ। भारत मॉन्ट्रियल संधि प्रस्ताव 1992 के लंदन संशोधन के साथ शामिल हुआ। इस संधि प्रस्ताव के तहत ओजोन नष्ट करने वाले पदार्थों को चरणबद्ध ढंग से समाप्त किए जाने, ओजोन तथा ऐसे पदार्थों को संबंधित जानकारी प्रदान करने के लिए मंत्रालय ने ओजोन प्रकोष्ठ की भी स्थापना की। ओजोन प्रकोष्ठ उद्योगों में ओजोन से संबंधित जागरूकता उत्पन्न करने के लिए कार्यशालाएं तथा गोष्ठियां आयोजित करता है। नेक्स्ट, थैंक यू।